बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बारिशें अभी ख़त्म नहीं हुई बल्कि आने वाले 24 से 48 और 72 घंटों के दौरान आज रात से मंगल 6 जून और बुध 7 जून तक बारिशों आंधियों की शिदत और फैलाव में एक मरतबा फिर से इजाफा होगा। महकमे मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज रात से मंगल 6 जून और बुध 7 जून तक कश्मीर के बल्तिस्तान, वज़ीरिस्तान, कोहिस्तान, सवात, बनू, डेरा इस्माइल खान समेत कोहाट समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा के बाज़ इलाकों में और ख़ास तौर पर ज़ोब, बारखां, डेरा बुगटी, कोहलू समेत शुमाल मशरकी बलोचिस्तान, मुल्तान, डीजी खान, बहावलपुर, साहिवाल, सरगोदा, फैसलाबाद डिवीजन समेत जनूबी और वस्ती पंजाब के बहुत सारे अजला में और इसके साथ साथ गुजरांवाला गुजरात, खिता पठवार, लाहौर, मरी रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत बालाई पंजाब और सखर, लाड़काना, जैकबाबाद, पनवाकल, थरपारकर समेत सुबह सिंध के कुछ इलाकों में भी शदीद गरज चमक और तूफानी आंधी के साथ बारिश, जबकि बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश और ओले पड़ने की तवक्को। तहम किसान शहरी नोट फरमा लें कि तूफानी बारिशों और आंधियों का असल फोकस शुमाल मशरकी बलोचिस्तान और जनूबी वस्ती पंजाब के बेशतर इलाके होंगे।